पास अभी एक ओल्ड मॉडल आई है इसमें टंकी न्यू मॉडल की रखी है। मरगाड़ वगैरह ओल्ड मॉडल स्टैंडर्ड की है। तो इसमें दिक्कत ये थी कि चेन आवाज़ कर रही थी। दिक्कत इस पॉकेट में आपको फ्रंट स्पॉकेट बताऊँ तो इसके दांते सारे सही हैं, दिख रहे हुए। मगर चेन क्या है, इस पॉकेट में लूज हो गई है ऐसे। एक सेकेंड, ये लग गई, ये दिख रहा है पहले, ये पहले, ये पहले दिख रहा है, ये पहले है। इस वजह से चेन ना चल हम कट कर रही, दिख रहा है ये यहाँ पे टाइट हो गया। ये इतना ही रहना है इसका। ये प्ले दिख रहा है आपको, ये आप देख सकते हैं, ये मटक रहा है ये। तो इसमें चेन से नया डालते हैं और ये थोड़ी सफाई वगैरह करते हैं और कंप्लीट करके फिर बताता हूँ आपको मैं। ये सामान आ गया, ये क्लच प्लेट रही इसकी और ये चेन सेट रहे काय की करते हैं, फिर बताता हूँ आपको। भाई कंप्लीटेड है। ये चेन सेट डाला है इसमें। ये मैं प्ले की बात कर रहा था, ये देख रहा है, ये बिल्कुल भी नहीं मटा कर रहा है। ये बेसिकली होता है ऐसा है कि चेन स्पॉकेट में और चेन में अगर प्ले रहेगी तो चेन कभी कभी टाइट होगी, चेन ढीली होगी और चेन आवाज़ भी करती है। मतलब चेन की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। इसमें हम चेन भी चेंज कर सकते हैं। हमारा चेन ज़्यादा टाइम तक नहीं चलती तो बेहतर है कि चेन सेट ही चेंज किया जाए। तो मतलब 30 से 35 किलोमीटर बार देखना नहीं पड़ता। चेन चेंज करने के बाद कुछ टाइम तो सही रहेगी, मैं बाद में प्रॉब्लम करी तो बेहतर है चेन सेट ही चेंज कराएं आप।